10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1। सर्वोच्च न्यायालय ने हिसार के पुलिस अधीक्षक, अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक और थाना इंचार्ज को 2 से 3 माह की कैद की सजा सुनाते हुए कहा कि पुलिस प्रणाली अब बहुत लचर हो चुकी है और यदि इसमें सुधार के लिए अविलंब उपाय न किए गए तो सभ्य समाज के अस्तित्व का खतरा पैदा हो जाएगा। कुछ ऐसी ही टिप्पणी तब की गई थी जब सर्वोच्च न्यायालय ने पंजाब के 5 पुलिस कर्मियों के खिलाफ आपराधिक कार्रवाई का मुकदमा चलाए जाने का आदेश दिया था। इस तरह की टिप्पणी इलाहाबाद उच्च न्यायालय ने तब की थी जब मुजफ्फरनगर कांड पर केंद्रीय जांच ब्यूरो ने अपनी रिपोर्ट में न्यायालय के समक्ष यह जाहिर किया था कि वह कांड वहां के पुलिस अधिकारियों की सुनियोजित साजिश का नतीजा था। सर्वोच्च न्यायालय ऐसी ही टिप्पणी एटा और दिल्ली के पुलिस कर्मियों के खिलाफ कर चुका है। कुछ ऐसी टिप्पणियां इसके पहले भी सुनने को मिल चुकी हैं। ये टिप्पणियां एक ओर जहां यह बताती हैं कि इस देश के खाकी वर्दीधारी निरंकुश और निर्मम होते जा रहे हैं, वहीं इनसे यह भी जाहिर होता है कि सत्ता में बैठे लोग आपराधिक प्रवृत्ति के पुलिस वालों को संरक्षण प्रदान करते हैं। यदि ऐसा न होता तो पंजाब के जिन 5 पुलिस कर्मियों के खिलाफ आपराधिक मुकदमा चलाए जाने का आदेश दिया गया, उनके बचाव के लिए पंजाब सरकार के अवर सचिव द्वारा झूठा शपथ पत्र न दिया जाता। न सर्वोच्च न्यायालय परोक्ष रूप से सरकार की आलोचना करता और न ही बाद में ऐसी खबरें मिलती कि पंजाब सरकार इन 5 पुलिस कर्मियों को बचाने के लिए प्रधानमंत्री कार्यालय से संपर्क कर रही है। इसी तरह हरियाणा के पुलिस अधिकारियों के मामले में राज्य के वरिष्ठ पुलिस अधिकारियों को सर्वोच्च न्यायालय से माफ़ी न मांगनी पड़ती और न ही भजन लाल कहते कि इस फैसले से पुलिस बल का मनोबल गिरेगा। इसी तरह मुजफ्फरनगर कांड के दोषी माने जाने वाले पुलिस अधिकारियों को मुलायम सिंह क्लीन चिट न देते। जाहिर है कि ऐसे अपराधी पुलिस अधिकारियों और कर्मचारियों को इस देश में दंडित नहीं किया जा सकता, जिनका बचाव करने के लिए सत्तारूढ़ राजनीतिज्ञ सामने आ जाते हैं, बशर्ते कि उनकी जो मामला होता है उच्च न्यायालय या सर्वोच्च न्यायालय नहीं पहुंच पाता। क्या यहाँ यह माना जा सकता है कि जिन मामलों में अपराधी पुलिस वालों को सत्ता के लोग बचाते हैं वे सभी मामले उच्च न्यायालय अथवा सर्वोच्च न्यायालय पहुंच पाते हैं? और यदि ऐसा नहीं है तो जरा कल्पना कीजिए कि
कितने अधिकारी अपराधी पुलिसकर्मी ऐसे हैं जो सत्ता या प्रशासन के उच्च पदों पर बैठे लोगों से संरक्षित हो रहे होंगे। स्टॉप।